crooked. So let's have a little deeper dive into this neural network layer stuff. What are we computing on this? So imagine this. Okay, so if we like have a little deeper dive into this neural network, let's see what does it compute. So this is a neural network with one hidden layer, and that hidden layer has three neurons in it. So what will it be computing? So it's like, if you have a look at this layer now, so for example, this layer has three neurons, right? So each neuron will be doing some computations. And what is that computation? Because for example, in this case, agar hum regression compute kar rahe hain, logistic regression compute kar rahe hain, toh what will it be like? So this layer will be doing like, ye input hai, x. Ye input har layer ke paas ja rahi hai. Har layer ke apne weights hain. So like it will, this layer, this for example, neuron will be doing w1 dot x plus b, right? This neuron will be doing W2 times X plus B2. This will be doing W3 times X plus B3. So, आपको यहाँ ये नजर आ रहा है कि हर neuron के अपने parameters हैं, अपने weights हैं. Input सबको same मिल रही है, लेकिन parameters की values इनकी अपनी-अपनी होगी. So, first neuron's weights can be regarded as W1 B1. इसके parameters को W2 B2 कह सकते हैं और इसके parameters को W3 B3 कह सकते हैं, right? इसी तरीके से अगर आपके पास 10 neurons होंगे, तो आपके पास W4, B4, W5, B5 and W10, B10 तक चला जाएगा, right? And you will be computing simple logistic regression over it. So that's like the weight dot product with input. हम इसी तरीके से compute करते थे logistic regression को plus B. Okay. Another thing that we add here as superscript is the layer number. Since this is hidden layer 1, and there can be more than one hidden layers, so we add the superscript as the layer number. So चूंकि ये सारे तीनों neurons एक ही layer से हैं, वो layer number one है, तो हम यहाँ ऊपर one सभी ऊपर one डाल देते हैं, right? So superscript में layer number और subscript में neuron number हम लिख देते हैं. So like input will be the same, like x, x and x, and the parameters will be different for each neuron and like the layer number will be the same for all the neurons at one layer. इसी तरीके से अगर दूसरी layer आएगी तो वहाँ पे भी हम W1, W2, W3 यही numbers इस्तेमाल कर रहे होंगे, उनका superscript change हो जाएगा. वो layer number 2 का होगा तो उसके ऊपर superscript 2 आ जाएगा and so on so forth. And you know that what this like function is doing, it's the logistic function which computes this 1 over 1 plus e raised to power minus, right? And for example, अगर आपकी inputs for example कुछ numbers पे मुश्तमिल है like this 197, 184, 136, 214, right? तो यहाँ से आपको outputs कितनी मिलेंगी? तीन. क्योंकि ये तीन neurons हैं, तो ये आपको तीन activations generate करके देंगे. Those will be the probabilities. अगर ये logistic function apply हो रहा है, तो ज़रा ये probabilities होगी. So for example, it can generate output something like 0.3, 0.7, 0.2, whatever, right? तो तीन activations होगी. तीन neurons हैं, तो तीन activations आपको मिलेगी और हर activation की अपनी अपनी value होगी based on the value of the parameters that this neuron is initialized with. सर, ये आपको random values किस चीज की? देख, ये चीज तो हमने बिल्कुल फर्जी तौर पे लिखी हुई है, ठीक है? असल में क्या होगा? Input क्या आई? ठीक? Input fix होगी, जो भी होगी, वो problem specific होगी. जो चीज vary करेगी, वो parameters की values होगी. So for example, ये neuron W1 और B1 की कोई random values दे रहा होगा in the beginning. हर neuron के लिए ये values unique हो सकती है. और इसी की basis के ऊपर आपकी ये output vary कर रही है, right? Okay. और जब आप आउटपुट लेयर पे जाएंगे, तो आउटपुट लेयर पे आपके पास इनपुट क्या आ रही है? क्योंकि ये वेक्टर आपके पास तीन नंबर्स थे इसके अंदर,
So like you will be having three numbers in the input here, and what you will be doing here is you will be computing W1 dot A. In this case, the input is coming from the previous layer. So पहली जो layer थी header layer थी उसके लिए input क्या थी X. जो ये output layer है इसके लिए output क्या हो इसके लिए input क्या होगी ये A1 A vector which is coming from layer 1. So you will be doing W1 dot product A with superscript 1 plus B1, right? And in this case, the superscript will change to 2 because this is layer number 2 in the neural network, right? So this layer pe hum superscripts 1 istamal kar rahe the, this layer pe hum superscripts 2 istamal kar rahe hain. Aur kyunki A ki neuron hai, so we will have W1, B1, and since there is no other neuron, so there is no W2, B2 in this case, right? And the output that you will get in this case is going to be a scalar value because there is only one neuron, so it will be generating, outputting just one probability, one value in this case. Any doubt or confusion up till this point? Like, have a look at this slide and the next one. किस बात पर डिपेंड करता है? ना लेयर में नहीं, ये न्यूरॉन्स पर डिपेंड करता है. फॉर एग्जांपल वन न्यूरॉन विल गिव यू वन वैल्यू. इफ देयर आर थ्री न्यूरॉन्स यू विल बी गेटिंग थ्री वैल्यूज, सो इट विल बिकम अ वेक्टर. बट इफ देयर इज ओनली वन न्यूरॉन यू विल गेट ओनली वन वैल्यू, सो दैट विल बी ऑब्वियसली अ स्केलर. तो वो डिपेंड करता है कि कंप्यूटेशनल यूनिट कितने आते हैं. इफ यू यानी जैसे सिंगल क्लास, अगर आपके पास मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम है, आप फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा प्रॉब्लम डील कर रहे हैं जिसमें नंबर ऑफ क्लासेस 10 हैं, तो यहाँ आपके पास 10 न्यूरॉन्स भी हो सकते हैं, राइट? डिपेंड करता है कि आप क्या प्रोटेक्ट कर रहे हैं. बाइनरी क्लासिफिकेशन के केस में जाया है आपको एक ही न्यूरॉन चाहिए यहाँ पे जो यस नो में आंसर करते हैं, राइट? मल्टी क्लास के केस में इट विल बी कम डिफरेंट, बट फॉर द सेक ऑफ सिंपलिसिटी अभी एक न्यूरॉन आउटपुट लेयर पे होना मेक सेंस काफी. Then what you can do is कि आपके पास जो probability आई है, जैसे हम पहले इसके साथ logistic regression में कर रहे थे कि based on some criteria हम इसको yes no के अंदर quantify कर सकते हैं. मिसाल के तौर पे हम ये कह सकते हैं कि अगर आपकी activation की value 0.5 या उससे ज़्यादा है, तो आप इसको yes में ले जाएं, वरना no में ले जाएं. So you can convert this probability to a binary class label in the form of yes no. This is the same thing that we were doing for logistic regression previously, right? So there is no new concept again here in this. So now just building on the same concept that we have just seen. कि अगर आपके पास ज़्यादा layers हैं तो क्या होगा? So आप इस formula को आप generalize कर सकते हैं. So like in this case, you have this input layer. हमने कहा था कि जो input layer है उसको आमतौर पर layer 0 कहते हैं, ठीक है? और जो output layer है उसको हम आमतौर पर output layer कह देते हैं. और जो दरमियान में layers होती हैं वो जितनी भी हों उन तमाम को hidden layers कह देते हैं. So ये layer 0, layer 1, layer 2, layer 3. Output layer is layer 4. So like output layer has a proper layer number, right? Compared to the input layer which starts at 0. So this is just nomenclature, the convention that we use here. Okay. Now, in this case, so let's have a look at, like, for example, this layer. This is layer number 1, this is layer number 2, this is layer number 3. Yahan input aa rahi hai X. Dusri layer ko kya input ja rahi hai? A 1. That is the activation of layer 1. तीसरी layer को क्या input जा रही है? Activation of layer 2. और आखिरी layer को layer 4 को क्या input जा रही है? Activation of layer 3. इसके अंदर कितने number होंगे? जितने neurons हैं. 1, 2, 3, 4, 5. इसके अंदर कितने number होंगे? A3 में 3. और ये जो output आएगी इसमें कितने number होंगे? 1. क्योंकि ये एक ही neuron है. Right? That will be simple probability. अब अगर हम फॉर एग्जांपल इसकी कंप्यूटेशंस को देखें, ये लेयर 3 है हमारी, तो इसके अंदर तीन न्यूरॉन्स हैं, W1 B1, W2 B2 और W3 B3. सबके अपने अपने अलग अलग पैरामीटर्स होंगे. और सुपरस्क्रिप्ट क्या इस्तेमाल करेंगे आप इसके साथ? ये लेयर 3 है तो सुपरस्क्रिप्ट क्या इस्तेमाल करेंगे? 3, राइट? सो लाइक दिस विल बिकम W1 3, B1 3. अच्छा, अगर आप A की वैल्यू देखें तो ये A के ऊपर 2 लिखा हुआ है,
बिकॉज लेयर थ्री में जो इनपुट आ रही है वो लेयर टू की एक्टिवेशन है. सो इनपुट विल ऑलवेज बी कमिंग फ्रॉम दी प्रीवियस लेयर, राइट? सो दैट इज हाउ यू विल फिल इट अप, राइट? ओके, सो वी कैन डिटरमिन द डायमेंशंस इजिली फॉर ईच केस, राइट? और अगर आप यहां इसको फिल इन करें तो यहां बताएं सुपरस्क्रिप्ट्स और सबस्क्रिप्ट्स क्या आएंगे. सो लाइक दिस इज गोइंग टू बी द एक्टिवेशन, लाइक ये A1 एक्टिवेशन थी लेयर 3 की, ये आपने कंप्यूट की. यहां ये सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट बताने हैं आपने. तो A का सुपरस्क्रिप्ट क्या होगा? जी 3. और सबस्क्रिप्ट क्या होगा? 2. So like this is the activation of neuron 2 on layer 3. Okay, now what will be the superscript for W? 3, subscript 2. What will be the superscript for A? 2, because यहां जो input है वो पिछली layer की output है. That is A2. पर इसके साथ सबस्क्रिप्ट नहीं होगा बिकॉज इट इज अ वेक्टर, तो वो पूरी इनपुट सबको मिल रही है बराबर, राइट? सो दिस इज हाउ इट इज गोइंग टू बी लाइक. जी गॉट इट? यस. ओके, सो अगर हम एक जनरल फॉर्मूला ड्राइव करें किसी भी लेयर पे किसी भी न्यूरॉन की एक्टिवेशन का, तो हम कहेंगे कि ए जे, वेयर जे इज द न्यूरॉन नंबर, इट कैन बी 1, 2, 3, 4, 5, 6 व्हाटएवर, एंड देन एज अ सबस्क्रिप्ट यू विल फाइंड लेयर नंबर, राइट? सुपरस्क्रिप्ट दैट विल बी इक्वल टू द सिग्मॉइड फंक्शन अप्लाइड टू द वेट्स ऑन दैट पर्टिकुलर न्यूरॉन ऑन दैट पर्टिकुलर लेयर डॉट द एक्टिवेशन ऑफ द प्रीवियस लेयर एल माइनस 1. सो इफ यू आर कंप्यूटिंग इट ऑन लेयर एल, the input will be coming from the previous layer. So the activation will be of the layer L minus 1, and then similarly B, J with layer L. So this will be the general formula for computing the activation of any neuron on any layer, right? And for the sake of simplicity, hum ye kar sakte hain ki jo first layer hai, usko jo input mil rahi hai, wo kya thi? X. Aap X ko A0 se represent. आप ये कह सकते हैं दैट द आउटपुट ऑफ द इनपुट लेयर इज एक्चुअली नॉट एक्स, इट्स कॉल्ड A0 फॉर द सेक ऑफ कंसिस्टेंसी ऑफ टर्म्स. क्योंकि आपने यहां फॉर्मूला में अगर इसको प्लग इन करना है तो आप यहां पे L माइनस 1 करेंगे, तो अगर आप लेयर 1 पे कंप्यूटेशंस कर रहे हैं तो L माइनस 1 0 आ जाएगा. सो आप X की बजाय A0 से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं. इससे क्या होगा कि सब चीजें एक फॉर्मूला के अंदर आसानी से रिप्रेजेंट हो जाएंगी. And this is called the activation function. Again, we are saying that ये जो function आप यहाँ पे apply कर रहे हैं, which is sigmoid function, right? In this case, this is called the activation function in case of neural network. Logistic regression या linear regression में हम activation की term इस्तेमाल नहीं करते, हम सिर्फ इसको function of x कह देते हैं. But in this case, we will use the term activation because neurons biologically we are using activation of the values. Okay, now the little final part, that how do you go through the cycle to make the predictions, forward pass up kaise compute karte hain. Ab dekhiye humne do baatein kahi thi, ek existing neural networks ko prediction ke liye istemal karna, existing neural network ko prediction ke liye istemal karna. Iska matlab ye hai कि न्यूरल नेटवर्क किसी ने पहले से बना रखा है, उसका आर्किटेक्चर भी तय है, उसमें कितनी लेयर्स हैं, हर लेयर में कितने न्यूरॉन्स हैं, और इवन ये भी तय है कि हर न्यूरॉन के ऊपर जो एक्टिवेशन है उनकी वैल्यूज क्या है. ये पहले से तय, यानी न्यूरल नेटवर्क ट्रेंड हालत में मौजूद है और आप सिर्फ उसको इस्तेमाल करेंगे प्रेडिक्शन के लिए, राइट? ये है एक चीज, इसको आमतौर पर कहते हैं फॉरवर्ड प्रोपेगेशन, ठीक है? अच्छा, दूसरी चीज है कि नहीं, न्यूरल नेटवर्क स्क्रैच से बनाना भी आपको खुद है और ट्रेन भी खुद करना है, राइट? दैट्स अनदर पार्ट. सो फॉर द मोमेंट अभी हम ये कहेंगे कि अगर आप
आपके पास एक न्यूरल नेटवर्क पहले से मौजूद है और आप उसके अंदर जो मौजूद एक्टिवेशन और पैरामीटर्स की वैल्यूज हैं उनको सिर्फ किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आपका साइकिल क्या है, आप क्या एक्चुअली क्या कंप्यूट कर रहे हैं उस केस में. यू विल सी दिस एंड देन वी विल मूव ऑन टू लाइक हाउ वी ट्रेन आवर ओन न्यूरल नेटवर्क, राइट? ओके, सो फॉर एग्जाम्पल हम एक मिसाल लेते हैं हैंड रिटन डिजिट रिकग्निशन. तो आपको एक बहुत पॉपुलर डेटा सेट जो आमतौर पर मिलता है, जैसे हाँ, जैसे मशीन लर्निंग में हर किसी को बिगिनिंग में एक प्रॉब्लम देखने को मिलता है, हाउस प्राइस प्रेडिक्शन, राइट? सिमिलरली अगर आप इमेजेस की बात करें तो आमतौर पर हमें हैंड रिटन डिजिट रिकग्निशन प्रॉब्लम एमनेस डेटा सेट का मिलता है, जिसके अंदर बेसिकली 10 डिजिट्स हैं 0 से लेकर 9 तक जिनको आप प्रेडिक्ट कर रहे थे, वो हैंड रिटन डिजिट्स की मुख्तलिफ शेप्स हैं. अच्छा, फर्स्ट करें कि हम सिर्फ दो डिजिट्स लेते हैं, अभी 0 और 1. हमने इसको लाइक 8x8 के वेक्टर के अंदर रिप्रेजेंट किया हुआ है. फर्स्ट करें ये ग्रे स्केल इमेजेस हैं और इनकी पिक्सल की जो लाइक वैल्यूज हैं, लाइक वो उनकी जो डिमेंशन है वो 8x8 है. तो लाइक 8 पिक्सल, 8 कॉलम्स और 8 रोज. तो लाइक दिस इज 8x8 यानी 64 पिक्सल वैल्यूज है इसके अंदर, ठीक है? और अगर आप यहाँ देखें तो ये वैल्यूज इंडिकेट कर रही हैं कि यहाँ भी ये वैल्यूज 0 है, दैट मीन्स दिस इज ऑल ब्लैक. सो दिस द नंबर इज 1 इन दिस केस, right? And all other are 255, that means they are same white. So like you should be able to recognize the digit 1 in this case, right? First करें कि हमारे पास जितने भी images हैं उनकी value या 0 है या 1 है, ठीक है? और हम recognize करना चाहते हैं, हम ये image अपने neural network को देते हैं जो already trained है और हम उसे कहते हैं यार बताओ ये image 0 है या 1 है, right? So what will you be doing in this case? आप ये फ्लैट करके इसको इनपुट के तौर पर दे देंगे, यानी इसकी डायमेंशंस क्या होंगी, 64x1, इसमें 64 रोज आ जाएंगी, कॉलम एक ही होगा, राइट? हमने पहले भी जब इमेज को दिया था तो हमने इसको फ्लैट करके दिया था, तो ये भी टू डायमेंशनल के तौर पे नहीं बल्कि सिंगल डायमेंशन के तौर पे उसको इनपुट के तौर पर दिया जाएगा, राइट? सो आप इस लेयर के ऊपर फर्स्ट करें, आपके पास यहाँ पे दो लेयर्स हैं, ये इनपुट थी, ये आपके पास पहली हिडन लेयर है, ये आपके पास दूसरी हिडन लेयर है. फर्स्ट करें यहाँ 25 किलोहर्ट्ज़ है, ये यही न्यूरॉन्स है, यहाँ पे फर्स्ट करें ये 25 है, ठीक है? इस केस में जो आप एक्टिवेशंस कंप्यूट करेंगे वो क्या होंगी, W11.x plus B11, right? And so on, W25, B25, layer 1, 1, 2, 1. क्योंकि 25 न्यूरॉन्स है तो आपके पास W's भी 25 होंगे और B's भी 25 होंगे layer 1 के ऊपर, ठीक है? और आपका मल्टीप्लाइंग वैल्यू क्या होगी, वो दैट विल बी द इनपुट x से रिप्रेजेंट करने के, आप उसे A0 भी कह सकते हैं, ठीक है? सिमिलरली जो आपकी दूसरी लेयर है उसके ऊपर आप 15 एक्टिवेशंस कैलकुलेट करेंगे, बिकॉज यहाँ पे 15 न्यूरॉन्स है. इसकी इनपुट क्या होगी, A1, इसकी जो आउटपुट आएगी दैट विल बी A1 वेक्टर, राइट? एंड दैट विल हैव 25 वैल्यूज इन इट. सो ये 25 वैल्यूज इनपुट के तौर पे इसको जाएंगी, यहाँ हर लाइक न्यूरॉन का अपना वेट होगा, W1 B1, W2 B2, W3 B3 एंड W15 B15. And similarly, the input will be coming from the previous layer, that will be A1, and similarly, the B's will be added accordingly, right? And then you will ultimately be computing the output at the output layer, which will be the probability of the digit being 1 or 0, right? So higher this probability will mean that the digit is 1, and if this probability is, for example, lower than 0.5, you will be saying that the digit is predicted to be 0 in that. Now starting from this input and coming at a conclusion at the output layer is called a forward pass. कि आप left से चले, पहली layer से गुजरे, दूसरी layer से गुजरे और तीसरी layer से गुजरे और यहाँ आके आपके पास एक जवाब आ गया. इस सारे process को हम कहते हैं forward propagation. Right, so like this is the computation that is showing. So we call this whole process as forward propagation. Starting with आपके पास एक trained neural network मौजूद है पहले से, फर्ज करें आपने नहीं train किया, उसका structure भी आपने तय नहीं किया, उसके parameters की values भी आपने तय नहीं की, पहले से तय शुदा है, किसी ने train किया, ठीक है? आप सिर्फ उसको prediction के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं. So the process is that you start with the input,
You compute the activations on layer 1, you compute the activations on layer 2, and then you compute the activations at last layer. इसमें दो तीन चार पांच कितनी भी लेयर हो सकती है, लेकिन लास्ट लेयर पे जो आप एक्टिवेशन कंप्यूट करेंगे, which will be giving you that probability कि आपका आउटपुट क्या है, जो आपका लेवल है उसका बाइनरी क्लासिफिकेशन के केस में, इस केस में. So you will be computing that output here, which will be giving you a probability that the image that you provided was basically representing the digit 1 or the digit 0, right? So this whole process will be regarded as forward propagation. Now remember, while doing this forward propagation, you are not doing any training. आप neural network को train नहीं कर रहे, आपने सिर्फ prediction की है इसकी मदद से. ट्रेन करने के लिए भी हम फॉरवर्ड प्रोपेगेशन को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर पैरामीटर्स की वैल्यूज को एडजस्ट करने के लिए हम वापस आते हैं बैकवर्ड पास में, जहां हम डेरिवेटिव्स कैलकुलेट करके W's और D's की वैल्यूज को अपडेट करते हैं. वी विल टॉक अबाउट दैट लेटर. दैट इज कॉल्ड दी दैट क्या आप अपना न्यूरल नेटवर्क खुद से ट्रेन कर सकते हैं. सो दैट्स इट.